बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम गाइस। उम्मीद करता हूँ कि सब दोस्त भाई बिल्कुल खैरियत से ठीक ठाक होंगे। तो फिर दोस्तों आज हम वाहिद फ़ैन का AC/DC सीलिंग फ़ैन जो है वो इंस्टॉल करेंगे। इसके कनेक्शन आपको समझाएंगे किस तरीके से आपने इसको हैंग करना है, किस तरीके से कनेक्शन करना है। बड़ा ईजी और सिंपल तरीका होता है। और साथ में इसकी प्राइस और इसकी कंजम्पशन यानी कि वाकई ये इन्वर्टर फ़ैन है कि या ज़्यादा वाट कंज्यूम करता है, मुकम्मल डिटेल इस वीडियो में आपको मिलेगी इंशाल्लाह। तो सबसे पहले आपको इसके कनेक्शन समझा देते हैं कि कनेक्शन इसके कैसे करने हैं। दो तरह के इसमें कनेक्टर लगे हैं, एक 220 वाला और एक 12 वोल्ट वाला। तो जहाँ पे आपने 12 वोल्ट की सोलर वाली वायर लगानी है बैटरी वाली, तो आपने ये चीज़ें ध्यान में रखनी है ताकि आप उल्टी साइड पे लगाकर कार्ड का जो है वो कोई भी कनेक्शन ब्रेक ना करें। तो यहाँ पे ये देखें 12 वोल्ट वाली वायर्स हैं। तो ये चीज़ें आपने ध्यान में रखनी है। जहाँ पे 12 वोल्ट लिखा है आपने सोलर वाली वायर लगानी है, और जहाँ पे 220 लगा है वो बिजली वाली वायर आपने इसके साथ अटैच करनी है। तो सोलर माइनस और प्लस का आपने ध्यान रखना है, पॉजिटिव नेगेटिव दोनों चीज़ों का। और ये सिंपल और बड़ा इजी इसका जो इंस्टॉलेशन होती है, कोई इसमें ज़्यादा रॉकेट साइंस नहीं है। सिर्फ यही दो चीज़ें आपने नोट रखनी है। ये यहाँ पे देखें 220 लिखा है, AC 220 सिंपल है। इसकी वायर आप किसी भी साइड पे लगा सकते हैं दोनों वायरों की। तो जो दूसरी है वो 12 वोल्ट वाली, वो उसकी नेगेटिव और पॉजिटिव आपने ध्यान से लगानी है। तो हम इस पर सिर्फ AC चलाएँगे बिजली, क्योंकि हमारे पास इन्वर्टर लगा है, तो इससे हमें जो है वो सोलर की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे इसका राड सबसे पहले हम हैंग कर लेंगे, क्योंकि इसका राड बिल्कुल छोटा है, फुट वाला राड है इसके साथ। और छत की जो हाइट है वो तकरीबन 10 फुट है, इसलिए हमें ज़्यादा लंबा राड लगाने की ज़रूरत नहीं है। अगर लंबा राड हो तो फिर बड़ा इजी इंस्टॉल हो जाता है, फिर खुद नीचे इसको फिट करके। इसलिए राड छोटा है, तो इसलिए राड सबसे पहले हम जो है इसको फिट कर लेंगे ताकि हमें फिटिंग करते वक्त कोई प्रॉब्लम ना बने। क्योंकि इसके कैप्स हैं वो काफ़ी बड़े हैं, दोनों ऊपर वाला और जो नीचे वाला कार्ड के ऊपर लगा होता है वो दोनों बड़े हैं, तो इसको पकड़ना और हैंग करना काफ़ी मुश्किल होता है। तो इसलिए सबसे पहले हम राड फिट करेंगे, उसके बाद इसकी फ़ैन शीट जो फिट कर लेंगे, उसके बाद ऊपर वाला जो कैप है वो फिट कर लेंगे। इस तरीके से वायरें हमने जो राड के निकाल ली हैं बाहर, दोनों AC वाली वायरें, यानी कि इस तरीके से आप इसकी मोटर जो है वो आपने फिट कर लेनी है। ये सिंपल तरीका होता है इसकी फिटिंग का, बड़ा इजी है, कोई मसला नहीं। थोड़ा सा वायर को वाट लगेगा, लेकिन वो आपने उतार लेना है साथ साथ में, तो ताकि वायर जो है वो क्रैक ना हो। तो इस तरीके से आपने जो लाइट्स है वो पीछे से आपका इसका जो मेन स्विच है वो ऑफ कर लेना है, या ब्रेकर्स लगे हैं वो आपने स्विच ऑफ कर लेने हैं ताकि आपको कोई परेशानी ना हो लगाते वक्त। तो ये ईजी तरीका होता है इसको लगाने का, क्योंकि आम कारीगर जो है वो ब्लेड नीचे फिट करेगा, तो इसलिए उसको काफ़ी परेशानी बनती है। तो यहाँ पे सिंपल तरीका है, इसके पास कोई स्टूल वगैरह जिसकी मदद से आप इसको हैंग कर सकते हैं। तो बाज़ दफ़ा कुछ लड़के ऐसे होते हैं कि वो चारपाई के पे खड़े होकर इसको हैंग करने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो ख़तरनाक है, क्योंकि एक लड़का पीछे जो है वो जान से चला गया था, चारपाई गिर गई और उसके जो है वो दिल पे चोट लगी और वो मौके पे ही डेथ हो गई उसकी। तो इसलिए आप लगाते वक्त काफ़ी सेफ्टी का आपने ख्याल रखना है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारा सीलिंग फ़ैन हैंग हो गया है। तो अभी आप इसके वाट जो है वो चेक कर सकते हैं। तो आपको दिखाता हूँ कि ये कितने वाट्स कंज्यूम करता है। तो ये इसकी स्पीड रिमोट से ही कंट्रोल हो जाएगी, इसके पीछे डिमर लगाने की ज़रूरत नहीं होती। डिमर लगाएंगे तो इसका कार्ड बहुत जल्दी ख़राब हो जाता है, ये चीज़ आपने ध्यान में रखनी है। तो चलिए DP बॉक्स की तरफ और सारी लाइट्स जो है वो ऑफ कर लेते हैं, और आपको दिखाता हूँ कि ये कितने वाट्स कंज्यूम करता है। यहाँ पे एम्पेयर मीटर पे 0 शो रहा है। तो अभी इस एक साथ में बल्ब ग्लो करते हैं। इस वक्त हमारे 3 बल्ब चल रहे हैं। तो ये 3 बल्ब के साथ जो हमारे 0.06 जो है वो एम्पेयर कंज्यूम कर रहा है। तकरीबन ये वाट्स के हिसाब से बल्ब के भी साथ में लगाएं तो ये